लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। जारी हुई ऑरेंज चेतावनी, अगले 72 घंटों में इन राज्यों में कहर बनकर टूटेगी बारिश। नई दिल्ली, मानसून पहुंचने से पहले ही देश की राजधानी दिल्ली में अगले 72 घंटे में भारी बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। मौसम विभाग की माने तो अगले 3 दिन में देश भर के 13 राज्यों में भारी बारिश के अनुमान को देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। दिल्ली के अलावा इन राज्यों में उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश सहित 13 राज्य शामिल हैं। जानिए क्या है ऑरेंज अलर्ट। भारतीय मौसम विभाग द्वारा मानसून के दौरान विभिन्न रंगों के प्रतीक के रूप में चेतावनी जारी की जाती है। जिन राज्यों में भयंकर बारिश की चेतावनी जारी की जाती है उसे ऑरेंज अलर्ट कहा जाता है। इस प्रकार ऑरेंज अलर्ट जारी होने के बाद स्थानीय लोगों को बारिश के कारण हालात बिगड़ने पर अपने स्तर से तैयार रहना चाहिए। रेड अलर्ट में जहां वार्निंग के बाद एक्शन शुरू हो जाता है तो वहीं ऑरेंज अलर्ट में किसी भी प्रकार की स्थिति से निपटने में तैयार रहने के लिए बोला जाता है। मानसून की पहुंच कहां तक। मौसम विभाग के अनुसार 1 से 2 जुलाई तक मानसून लगभग पूरे देश को कवर करने की स्थिति में होगा। अगले 24 घंटों में उत्तर प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार व झारखंड तक के हिस्से मानसून पूरी तरह से कवर कर लेगा, जिसके बाद हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली व उत्तराखंड में मानसून प्रवेश हो जाएगा। किस राज्य के लिए क्या है अलर्ट। 28 जून उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, चंडीगढ़, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ व कर्नाटक के तटीय इलाकों के साथ जम्मू कश्मीर में मौसम विभाग द्वारा भारी बारिश का अलर्ट जारी है। इसके अलावा मध्य महाराष्ट्र, गोवा, राजस्थान, पंजाब, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, तेलंगाना, विदर्भ, असम, मेघालय, सिक्किम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, हिमालयन वेस्ट बंगाल, केरल, झारखंड, त्रिपुरा व उड़ीसा के कुछ इलाकों में भारी बारिश का अनुमान है। 29 जून कोस्टल कर्नाटक, उत्तराखंड, कोंकण, गोवा में भारी बारिश का अनुमान मौसम विभाग द्वारा लगाया गया है। 30 जून मौसम विभाग के अनुसार 30 जून को अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आसाम, हिमालयन वेस्ट बंगाल, सिक्किम व कर्नाटक के तटीय इलाकों में भारी बारिश का अलर्ट जारी है। इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश, बिहार, केरल व कर्नाटक के अंदरूनी इलाकों में भी भारी बारिश का अलर्ट जारी है।